कितना अच्छा फूल है, सूख गया। वाओ, सो नाइस, ब्यूटीफुल ये फ्लावर्स एक आर तरह के फ्लावर है। देखो कितना अच्छा ये पत्ता है। देखो ये उगता हुआ फ्लावर और अच्छा है। देखो ये वाली उगता हुआ फ्लावर मैंने सामने लिया। ये देखो ओके उगता हुआ ओके। फ्लावर। देखो ये येलो फ्लावर और अच्छा है। देखो इतने बड़े बड़े। वो रेड फ्लावर और अच्छा है। ये तो अलग वाला है। ये कितना बड़ा है। ये कितना अच्छा है। ये भी कितना अच्छा है। वाइट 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 पूरा वाइट है। ये देखो ये बड़ा वाला वाइट है। ये रेड है। ये भी रेड है। देखो बुश कितना अच्छा है ना बुश। याओ याओ। चल आगे और मिलेगा। देखो ये वाला पेड़ का पत्ता कितना ऑरेंज ऑरेंज है। ये रेड कलर ये कितना अच्छा है ना। चल ये पिंक पिंक पूरा है। देखो स्पेशल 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 यहाँ पर पिंक पिंक वाले अलग वाले पिंक पिंक अलग है। देखो ये देखो कितना अच्छा है। हवा में उड़ रहे तो याओ याओ कितना अच्छा है। ये देखो इसे देखो ये अच्छा है। यहाँ पर देखो बाय सी यू टुमारो। देखो